धिरांग में हमने 4 दिन स्टे किया था, तो यहाँ पर जो वीडियो हैं वो मैं जितना हो सकेगा छोटा करके अपलोड करने वाला हूँ। तो 4 दिन में जितना भी हो सका है वो मैं यहाँ शो करने वाला हूँ। होप आपको अच्छा लगे। स्वागत है दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। आशा करता हूँ सब बढ़िया चल रहा होगा। बहुत ही ठंडी हवा चल रही है। हम जा रहे हैं अभी सेला पास, जो कि 8 किलोमीटर है। परंतु पीछे की तरफ आप देखेंगे तो कोहरा कोहरा हो रहा है, परंतु दूसरी तरफ अगर हम दिखाएंगे तो देखिए बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर मौसम मतलब लग रहा है। और मौसम तो क्या है कि थोड़ा बिगड़ रहा है, लग रहा है बारिश वारिश आ सकती है। यहाँ पे इस रोड से लेकर मतलब पूरा हर तरफ बर्फ ही बर्फ होती थी, परंतु अब ऐसा कुछ भी नहीं। यहाँ पर आप ये खूबसूरत नज़ारा देखिए। ठंड जो है वो खतरनाक है और जो हवा चल रही है वो भी खतरनाक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ी बहुत यहाँ पे बर्फ टाइप की जमी हुई है, पर कुछ ऐसी खास नहीं है। पर ये देखिए व्यू, और ये व्यू देखने के लिए आपको सुबह 3 बजे जगना पड़ेगा और 4 बजे निकलना पड़ेगा, तभी होगा। और यहाँ देखिए हमारे दा भी फोटो लेने की कोशिश कर रहे हैं, एक से एक। क्या ठंडी है, मतलब शब्दों में नहीं बता सकते, इतनी खतरनाक ठंडी है। और हाथ के ग्लव्स लाना भूल चुके हैं। तो मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है ठंड में। कुछ भी अभी आगे का दिख नहीं रहा है। अराउंड 6 के आसपास, 6 बजने आइए ना दा, 6 के आसपास बजने आइए। और देख सकते हैं यहाँ पे कितना धुंध है, वहीं यहाँ पर पूरा जाग चुके हैं। ठीक है जी, तो बता नहीं सकता। कुछ भी बहुत है, स्नोफॉल भी चालू हो चुकी है, परंतु जो व्यू है वो गजब का है। और मोनाल का कोला है, यस, व्यू देखिए।
ठंडी है और स्नोफॉल भी चालू हो चुका है। जीवन का पहला स्नोफॉल है और जीवन का पहला ये एक्सपीरियंस है जब हम इसी एक्सट्रीम कंडीशन में फ़ोटो कैप्चर करने निकले। 2-3 गलती ये हुई है कि एक तो हम ग्लव्स लाना भूल गए, सो हाथ ऐसे जम रहे हैं, ज़्यादा टाइम बाहर रह नहीं सकते, भाग के गाड़ी के पास आना पड़ रहा है। पर यह अच्छा हुआ कि जैसे ही हम गए तो हमारे को स्नो पैट्रीज मिल गई। उसका पूरा का पूरा ग्रुप था, पूरा का पूरा ग्रुप मिला और बढ़िया से कुछ शॉट्स मिल गए। स्नोफॉल हो रही थी उसमें ये शॉट्स मिले हैं और अभी आप मेरी नाक देख सकते हैं, लाल हुई पड़ी है। और या एक्सट्रीम मौसम है, एक्सट्रीम मौसम। तो इस समय आते हैं तो ध्यान रखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा गर्म कपड़े पहनिए, हाथ में अच्छे गर्म ग्लव्स लेके आइए और अपने आप को ठंड से बचाइए। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह का माहौल हुआ पड़ा और स्नोफॉल हो रही है, बोल रहे हैं कि आज कंटिन्यूस रहेगी, तो और अच्छी तरह से इसमें देखने मिलेगी। यहाँ ट्राई कर रहे हैं कि ब्लड प्रेजेंट देखने को मिल जाए। लेट्स से क्या होता है। ये कुछ इलाका है यहाँ पर छाइयाँ मिलती है, तो देख सकते हैं स्नोफॉल चल रही है। ठंडा एक्सट्रीम, पर बोल रहे हैं ये तो कुछ भी नहीं है, इससे खतरनाक एक्सट्रीम ठंडा होता है और उसमें लगती है आपकी वाट। कल कुछ मिला नहीं, मतलब जो हम ट्राई कर रहे हैं वो कहीं मिला नहीं, तो आज वापस से सेला पास साइड आए हैं और ट्राई कर रहे हैं कहीं मिल जाए, कुछ मिल जाए। लेट्स सी क्या होता है। अभी यहाँ पर टेम्परेचर है -7 डिग्री और कल बर्फबारी हो रही थी, आज मौसम खुला है, तो अभी तक तो मौसम बढ़िया ही लग रहा है। लेट्स सी आगे क्या होता है। तो सुबह से लेकर अभी तक का अपडेट ये है कि जब हम चल रहे थे गाड़ी से तो हमारे सामने से, मतलब सामने से तो नहीं, ऊपर चढ़ गया था, तो मोनाल क्रॉस हो गया और यहाँ पे मेरी और दादा की इसी कारण लड़ाई हो गई थोड़ी सी। दादा कहते हैं फ़ोटो ले लेते, फ़ोटो लो फ़ोटो लो। अब कांच के अंदर से मैं फ़ोटो ले नहीं पाता हूँ क्योंकि कैमरा और लेंस की बात होती है, प्लस ये है कि मेरे से वो नहीं होता है कि मैं जस्ट क्लिक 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 करूँ और बेफालतू मैं अपने कैमरा को ख़राब करूँ, मेरे से वो नहीं होता। तो इसलिए हमारी थोड़ी अनबन हो गई, पर चलता रहता है। तो अब ऐसे ट्रिप पे निकले हैं तो थोड़ा बहुत तो होगा ही होगा। उनकी अपनी राय है और मेरा जो अपना एक्सपीरियंस है लाइफ का वो अलग है। तो बस अभी तक का ये अपडेट है। ढूंढते ढूंढते पता नहीं कितने किलोमीटर हम पहाड़ चढ़ चुके हैं और सांस फूल रही थोड़ी बहुत। बट तो दिरांग में ये आज लास्ट डे। एक्चुअली हिमालयन मोनाल बहुत ट्राई किया ढूंढने का पर नहीं मिली। सो अभी यहाँ से हम कल निकलने वाले और आगे देखते हैं आगे क्या देखने को मिलता है और क्या क्या कैप्चर कर पाते हैं। लेट्स सी। मोनाल का बहुत ज़्यादा इच्छा थी कि अगर मिल जाता तो, बहुत ही प्यारी बर्ड है और पॉपुलेशन डिक्रीज हो रही है। तो या एक बर्ड और नहीं मिली, एक नहीं एक्चुअली 2 बर्ड नहीं मिली और पहले बुगुन नहीं मिली, तो टोटल 3 बर्ड जो लिस्ट में थी वो मिली नहीं। देखते हैं आगे क्या होता है। और आगे वैसे ऐसे कोई लिस्ट नहीं है पर कुछ चीज़ें हैं जो दिमाग में है, तो देखते हैं क्या मिलता है, क्या कैप्चर कर पाते हैं और कुछ अच्छा यहाँ हो पाता है। लेट्स सी।
तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं। यहाँ से अब कल निकलेंगे और कल की जर्नी स्टार्ट होगी।